जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका प्यारा दोस्त विद्याधर विद्यार्थी मिमिक्री। दोस्तों आज मैं खेतों की तरफ आया था, तो दोस्तों मैंने सोचा कि चलो मिमिक्री कर लेते हैं। दोस्तों अगर हमारे इसी शत्रुघ्न सिन्हा के डायलॉग को अगर हमारे बॉलीवुड के कुछ अलग अलग एक्टर अभिनेता बोलते तो कैसे बोलते? जैसे मान लीजिए इसी डायलॉग को हमारे अजय देवगन जी बोलते तो कैसे बोलते? जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद पड़े उसे विश्वनाथ कहते हैं। के बाद हमारे बॉलीवुड के मान लीजिए सनी देओल इस डायलॉग को बोलते तो कैसे बोलते? ओए, जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं। दोस्तों सनी देओल के बाद अगर हमारे बॉलीवुड के संजय दत्त इस डायलॉग को बोलते तो कैसे बोलते? अरे जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने ना उसे विश्वनाथ कहते हैं। क्या? इसके बाद हमारे बॉलीवुड के अगर सदी के महानायक अमिताभ बच्चन जी ये डायलॉग बोलते तो कैसे बोलते? जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं। दोस्तों हमारे अमिताभ बच्चन जी के बाद ऋतिक रोशन जी ये डायलॉग बोलते कैसे बोलते? हाय, जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं। है ना? और इसके बाद हमारे बॉलीवुड के मिथुन इस डायलॉग को बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे? मिथुन, ये अरे जली को आग कहती है, बुझी को राख कहती है, और जिस राख से बारूद बने ना उसे विश्वनाथ कहते हैं। क्या बात! दोस्तों इसी के बाद अगर हमारे राजकुमार जी इस डायलॉग से बोलते तो कैसे बोलते हैं? जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं। दोस्तों इसके बाद हमारे बॉलीवुड के सुनील शेट्टी अगर आते तो कैसे बोलते हैं? ए, जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने ना उसे विश्वनाथ कहते हैं। दोस्तों इसके बाद हमारे भोजपुरी के आनंद मोहन जी अगर वो इस डायलॉग को बोलते तो कैसे बोलते हैं? आनंद मोहन जी, आयो राजा, अरे जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जिस राख से बारूद बने अरे उसे विश्वनाथ कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ठीक है दोस्तों, ये रहा हमारा कुछ छोटा सा वीडियो। दोस्तों पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट करें दोस्तों। चैनल को अगर ना सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद, और कमेंट करके जो बताएं कि वीडियो में किस हीरो की आवाज़ सुननी है और कौन से हीरो की आवाज़ बहुत बेस्ट लगी दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।